हेलो वेलकम टू गाइस दोस्तों, माय नेम इज SKRD और मैं आज आप लोग को बताऊंगा जियो 220 मॉडल का जो फ़ोन है। इसमें स्पीकर का जो साउंड प्रॉब्लम आ रहा है, जो साउंड सही से साफ से नहीं सुनाई दे रहा है, तो उसको हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। तो मैं चलते हैं वीडियो में शुरू करता हूँ। देखिए दोस्तों, मैं आपको म्यूज़िक सुना के दिखाता हूँ। इसमें ये हो गया मेरा म्यूजिक। तो देखिए किस तरह से आवाज़ म्यूजिक चल रही है दोस्तों, किस तरह से आवाज़ आ रही है। तो देखिए मैं इसको किस तरह से सॉल्व कर रहा हूँ दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों देखिए, हमने स्पीकर में दो को लगा के चेक किए, जिसमें कि दोनों स्पीकर में साउंड सेम ही आ रहा है, यानी फ्रेश नहीं आ रहा है। तो हमने ये नया स्पीकर लगाया और ये मैं जियो का फ़ोन से खोल के उसी में लगाए। ये भी स्पीकर उसी तरह से काम कर रहा है। तो मैं आपको चलिए मैं किस तरह से दिखा रहा हूँ सॉल्व करके। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको ये खोलना है यहाँ से, ये जो है। तो हमने यहाँ से खोला दोस्तों, इसे मैं खोल दिया। तो आपको ये उखाड़ना है दोस्तों। तो मैं वीडियो को थोड़ा स्किप करती हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैं किस तरह से इसको खोल रहा हूँ। तो आप देख लीजिए सही से। तो हमने इस तरह इसको ये कर दिया दोस्तों। तो आपको देखना है दोस्तों, ये वाला माइनस पॉइंट है, ये वाला प्लस पॉइंट है। तो इसको आपको यहाँ से चेक करना है। ये वाला प्लस पॉइंट आपको इसमें लगाना है दोस्तों, इसमें ये देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे। तो इस साइड में आपको लगाना है। ये दो यहाँ छोटा है बीच में, जो इसके साइड में ये वाला है और इसके साइड में ये बीच में छोटा सा है। तो दोनों साइड है, जो इस साइड को आपको छोड़ देना है। तो आपको इस साइड में लगाना है प्लस वाला पॉइंट, इसमें लगाना आपको माइनस वाला पॉइंट। ये साइड है, दोनों साइड एक तरफ से होना चाहिए। तो देखिए मैं किस तरह से आपको करके दिखा रहा हूँ दोस्तों। हमको जम्फर लेना है दोस्तों। देखिए हमने जम्फर ले लिया है। तो इसको आपको यहाँ से स्पीकर को हटाना है। ये हमने हटा लिया। आपको करना क्या है दोस्तों, इस स्पीकर में आपको ये तार जोड़नी है, जम्फर वाला। तो हमने तार जोड़ दी दोस्तों, और मैं दूसरे तार जोड़ने जा रहा हूँ। हाँ, जैसे कि दोस्तों आपने देख रहा है कि हमने ये जम्फर मार लिया है दोनों स्पीकर में। तो आपको कहाँ पे सेट करनी है तो मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों। जैसे कि ये देख रहा है आपको यहाँ पे प्लस वाला पॉइंट है, इसके जगह आप यहाँ पे जम्फर नहीं लगानी है, आपको डायरेक्ट यहाँ पे लगानी है। क्योंकि यहाँ से सप्लाई वो स्पीकर का साउंड क्लियर नहीं दे रहा है, जिसके कारण से वो आवाज़ क्लियर नहीं आता है, जो आपको सुनने में अच्छा। तो आपको यहाँ पे लगाना है प्लस वाला पॉइंट, और आपको यहाँ पे माइनस वाला पॉइंट लगा देनी है। तो चलिए मैं आपको लगा के दिखाता हूँ दोस्तों। हाँ, तो देखिए दोस्तों, हमने स्पीकर में जम्फर लगा दिए और मोबाइल में भी कनेक्ट कर दिया। देखिए इस तरह से मैं जम करके आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। देखिए आपको कहाँ पे करनी है, तो इस तरह से आपको करनी है। अगर दोस्तों अगर आपका यहाँ पे करने के बाद भी अगर आपका स्पीकर में साउंड क्लियर नहीं आ रहा है, तो दोस्तों आपको यहाँ इस जगह पे छोड़ के आपको इससे आगे वाले पॉइंट में लगा देनी है। जैसे कि ये हो गया मेरा पॉइंट, ये हो गया माइनस का,
तो आप यहाँ पे एक पॉइंट लगाना है दोस्तों, और दूसरा यहाँ लगाना दोस्तों, ये है। तो ये दोनों साइड में आपको लगा देनी है स्पीकर का टायर डायरेक्टली, जिससे कि आपका साउंड पूरा क्लियर आएगा दोस्तों। साउंड में किसी प्रकार का प्रॉब्लम आता है दोस्तों, तो आप यहीं पे लगा के आप साउंड का सोल्यूशन कर सकते हैं। तो दोस्तों बस आज इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक ले दीजिए आज्ञा। जय हिंद, जय भारत।